तो आज हम इसकी मेंटेनेंस करेंगे और इसको ठीक करेंगे दोबारा। ठीक है जी, तो आपको दिखाएंगे कि ये सारी टूट चुकी। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू विद अनदर व्लॉग। मैं आपका होस्ट मुबशर राजपूत। यार वीडियो आज बड़ी मज़े की बनेगी, बहुत मज़े की वीडियो। सही बात है। ये यार गाड़ी है उमर फ़रूक की, तो आप इस गाड़ी को चेक कर सकते हैं। ये जब 1 साल का था तो तब मैंने ली थी, अब 2 साल का हो गया है, तो अब इसने इसको तोड़ दिया है। ये इसकी 2 सीटों वाली साइकिल है, ये ठीक है अभी। और उमर इसके ऊपर से नीचे उतरो, 1 मिनट नीचे उतरो। तो ये असल में इसकी है अबू बकर सिद्दीक की, और उसने जवान इसको दिया तोड़। तो आज हम इसकी मेंटेनेंस करेंगे और इसको ठीक करेंगे दोबारा। ठीक है जी, तो आपको दिखाएंगे कि ये सारी टूट चुकी है ऊपर से, और इसको तोड़ के इसके क्या हाल कर दिए।